साउंड बनाना इतना इजी कब हुआ? देखो ये वेबसाइट किसी क्रिएटर के हाथ में नहीं लगनी चाहिए, क्योंकि उसके बाद उसकी एडिटिंग तो बहुत ईजी हो जाएगी। हर वीडियो में सबसे मेन रोल होता है साउंड इफेक्ट्स का, जैसे ये। तो पैसे पेड में लेते हो या यूट्यूब पे घंटों स्क्रॉल करके, ये वेबसाइट आपको हर तरह के साउंड इफेक्ट्स बना के देगा, वो भी बिल्कुल फ्री में, जैसा आपको चाहिए। बस साउंड इफेक्ट्स चाहिए, उसका प्रॉम्प्ट लिखो और साउंड इफेक्ट जनरेटेड। और ये वेबसाइट का नाम है optimizer.ai। अगर आपको भी इसके डायरेक्ट लिंक चाहिए तो कमेंट करो साउंड इफेक्ट्स, लिंक आपके डायरेक्ट डीएम में। उन क्रिएटर दोस्तों को भी शेयर कर दो जो अभी भी साउंड इफेक्ट्स के लिए स्ट्रगल करते हैं। एंड फॉलो टेक्ट्रिस।